तो आज हम लोग करने वाले हैं माँ बेटे क्या और पास आ जाओ स्नीजिंग चैलेंज। तो क्या कैसे करें कुछ समझ में आ नहीं रहा है। तो ओम पहले मेरे डालेगा नाक में उंगली करेगा फिर उसके बाद मैं ओम के नाक में उंगली करूंगी, ठीक है। तो पहले कौन करेगा, तुम करोगे? धीरे से डालना, क्या धीरे से, धीरे से, आराम से, धीरे धीरे। ठीक है ये पर चलो स्टार्ट। धीरे से डाल रहे। नहीं आती। अब मैं ओम के डालूंगी, ठीक है। हाथ नीचे, मुंह बंद करो। ठीक नहीं आ रही तो अंदर तक जाने दो। अब कैसे करें? हाँ तो उससे तो कुछ नहीं हुआ क्योंकि वो लकड़ी से उसके आगे मैंने कॉटन लगा रखा था। अब ये है कॉटन, सिर्फ रुई। तो एक बार इसे भी ट्राई करके देखते हैं। तो पता है गाइस, ओम को इतनी हंसी आ रही थी कि वो कर ही नहीं पा रहा था। अगर मम्मी मैं करूँगा तो मैंने कहा लाओ पहले मैं करती हूँ। तो उसको सच में इतना मज़ा आ रहा था ना वीडियो बनाने में, कह रहा था। और बनाने के बाद भी कह रहे मम्मी और बनाओ। तो ना उसे छींक आई और ना मुझे छींक आई। देखिए आप लोग कैसे बैठा आराम से। मतलब जब मन कर रहेगा तो इतनी जोर से हंसेगा, बहुत ज़्यादा। और मेरी नाक में डालने के बाद तो उसे बहुत ही ज़्यादा हंसी आ रही है। वो देखो बहुत हंस रहा था, कैसे पकड़ के बैठा आराम से। कह रहा है मैं दोनों हाथ से करूँगा। औजार लेके और बैठ गया नाक पकड़ के और ऐसे पकड़ के कह रहा है। तो ये ऐसे कर रहा है। तो हमें गाइस देखिए आप लोग नहीं आई है किसी भी तरीके से, ना ओम को आई ना मुझे आई। पता नहीं लोगों वो चिकनी पाउडर जो आता है तो वो तो पॉसिबल नहीं है कि मैं लाके उससे अब इतना भी कि मैं उससे चीखूं। और यहाँ मुझे मुश्किल है कि यहाँ पर वो मिलेगा। तो नहीं आई ना मुझे ना इसे। ट्राई जारी है मानेगा नहीं है। अरे मम्मी ऐसे करता है इसमें। तो गाइस हमें ठीक नहीं आई है। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए। क्या करिए? शेयर करिए और लाइक करिए। दब देख के बोलो शेयर करिए। तो बस यही है। और ये भी रिक्वेस्ट ही थी तो मैंने कहा कि ये चैलेंज जो भी है तो ओम के साथ बनाया जाए। तो मैंने और ओम ने बनाई थी। अब हो गया बस, अब बार बार नहीं डालूंगी कि चीख आने की नहीं। तो ओम और मैं हम दोनों ने बनाई है। तो अच्छी लगती है तो लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए। और आज व्रत है तो कुछ खाने पीने तो मुझे नींद जैसी आ रही है। तो तब तक के लिए बाय, सी यू।